लग्जरियस वॉल्वो की कोई भी बस नहीं है। और एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, ये है जीएसआरटीसी की बस, यानी कि ये गुजरात गवर्नमेंट की ये बस है। ठीक है, गुजरात गवर्नमेंट ने इसको परचेस किया है, तो इस बस को फिलहाल मैं चला रहा हूँ। ठीक है, वॉल्वो की ये बस कुछ अंदर से ऐसी दिखती है, आप लोग देख सकते हो इसका नज़ारा। अभी हम लोग जा रहे हैं अहमदाबाद की तरफ। ये वॉल्वो की बस है, बहुत तेज़ दौड़ती है हाईवे पे और एकदम स्मूथ चलती है, एकदम स्मूथ। अगर आपको भी इसी तरह के गेम्स को अपने मोबाइल में खेलना है तो आज मैं पूरा प्रोसेस बताता हूँ कि कैसे खेले। उसके लिए आपको मेरी प्रोफाइल में जाना है, वहां आपको ये वेबसाइट में जाना है, वहां आपको ढेर सारे गेम्स मिलेंगे। जो भी आपको पसंद आए वो खेल लीजिएगा। धन्यवाद।